तो गाइस आज मैं ओपन करने वाला हूँ चैंपियन पैक। तो गाइस मैं फर्स्ट पे चला था इसलिए मुझे चैंपियन पैक मिला और यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पे खोलने वाला हूँ और देखते हैं यहाँ पे पहला क्या निकलता है। पहले मेरे निकले 800 कॉइन्स और दूसरा निकला विकास के 3 कार्ड्स और विकास मिला यहाँ पर और डैनी के मिल गए यहाँ पे बहुत सारे कार्ड्स और लक्ष्या का 1 कार्ड मिल गया यार और यहाँ पे वाजिद के 2 मिल गए और एक हाईनेस बॉल भी मिल गई। तो गाइस यही था एक चैंपियन पैक हमारा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे 2-2 ट्रॉफी मेरे पास और आप कमेंट करके बताना आपके पास कितनी ट्रॉफीज है।